माय गॉड, क्या हुआ सर? क्या हुआ सर? पिछले हफ्ते लगातार बारिश होने के कारण कहीं जाने का हिम्मत ही नहीं हुआ व्लॉगिंग करने। लास्ट टाइम जो हुआ था गाड़ी फंस के, अभी टेंशन होता है। तो इसीलिए आज अपना ही गार्डन में कैंपिंग करने का प्लान बनाया है। तो कुछ वेजिटेबल्स, कुछ चिकन ग्रिल करेंगे, बारबेक्यू करेंगे। विल एंजॉय द इवनिंग। कोई टेंशन नहीं है। बारिश हुआ तो अपना टॉप टेंट है, वो वाला टॉप टेंट लगा के प्रोटेक्शन मिल जाएगा। ये बरसात में सूखा लकड़ी मिलना बहुत ही मुश्किल है। तो पिछले साल का एक्सपीरियंस है, इस बार मैं अमेज़न से ऑलरेडी 5 किलो सूखा लकड़ी मंगा के रखा था। तो आज वो काम आ रहा है, लेकिन एक एक पीस इतना बड़ा है कि धर्मेश को फिर काटना पड़ रहा है एक एक करके। थोड़ा पतला करना पड़ रहा है ताकि जल्दी आग पकड़ ले। थोड़ा मेहनत है, थोड़ा हम भी लगेंगे इसमें। और एक पेट्रोलियम जेली का डब्बा भी है जिससे पकड़ लेगा। अगर थोड़ा बहुत मॉइस्चर भी है, काफ़ी दिन से पड़ा भी था पैक होके। केले का पत्ता काट के साफ कर ले रहा है ताकि टेबल के ऊपर बिछा के टेबल क्लॉथ के हिसाब से यूज कर सकते हैं। केविन और गौरव पहुंच गया। कुमुद को भी आना था लेकिन थोड़ा सा लेट कर रहा है। गुड इवनिंग, वेलकम वेलकम। ऑल प्रिपरेशंस डन। गार्डन में बहुत मच्छर है, इसीलिए मैंने ओडोमॉस मंगा के रखा था। तो सब ने थोड़ा थोड़ा ओडोमॉस लगा ली। पहले वेजिटेबल्स काट लेते हैं, फिर उसके बाद लकड़ी जलाएंगे। और एक और चाकू चाहिए क्या? ठीक है, मैं लेके आता हूँ। टमाटर, आलू थोड़ा धोना पड़ेगा क्या? धो लेते हैं और मैं बाल्टी लेके आता हूँ। आज लकीली बारिश नहीं हो रहा है, लेकिन इसके चलते थोड़ा स्टफी लग रहा है ना, थोड़ा ह्यूमिड लग रहा है। अभी एक्चुअली हम लोग बनाएंगे सैंडविच। सैंडविच में इंग्रेडिएंट्स रहेगा टमाटर, बैंगन, सभी ग्रिल किया हुआ, आलू और चिकन सलामी। और चिकन लेग पीस भी है हमारे साथ, वो भी ग्रिल करेंगे। कितना पीस हुआ? 7-8 लोगों के लिए एनफ आई थिंक। कभी कभी सबसे खूबसूरत यादें दूर जंगलों या पहाड़ों में नहीं, बल्कि अपनी ही आंगन में बनती है। आज शाम दोस्तों के साथ एक फायर पॉट, सुलगती लकड़ियों की खुशबू, भुनी हुई सब्जियों का स्वाद और हंसी मजाक से सजी ये रात। यह है हमारा छोटा सा कैंपिंग सफर, जहां सुकून है, अपनापन है और है यादें बनाने का वक्त। ठीक है, अभी ये दे देना आलू और टमाटर, और अभी सब्जी डाल देते हैं ना थोड़ा थोड़ा करके। टमाटर भी दे दो, टमाटर जल्दी निकालना पड़ेगा। देख लो, हाँ आग जल रहा है। और डाल। हाँ, बहुत मुश्किल से आग जलाया है। अभी हॉट प्लेट में आलू, टमाटर और इसके बाद बैंगन ग्रिल हो जाएगा। फिर हम लोग चिकन लेके पड़ेंगे। वैसे फायरवुड में ग्रिल करने का तो मज़ा ही कुछ और है। थोड़ा सा टीडियस है, कभी कभी थोड़ा बोरिंग भी लग सकता है, लेकिन अल्टीमेटली जब खाते हैं मज़ा आ जाता है। आलू में कितना बढ़िया 4 का मार्किंग आया है। अभी
एक प्लांट ग्रिल हो रहा है। बस ये राउंड सब्जी अगर हो जाए तो इसके बाद चिकन तो डायरेक्ट ग्रिल में डालेंगे तो जरूरत नहीं है। दिस हीट इज एनफ, मोर देन एनफ। सब्जी डन। अभी चिकन मैरिनेट करना है। नींबू, अब जिंजर गार्लिक पेस्ट और फिर चिकन मसाला। इधर कुमुद और गौरव सब मोटा मोटा लकड़ी इसको पतला कर रहा है, नहीं तो पकड़ेगा नहीं। चिकन मैरिनेट हो गया। हमारा हेड शेफ थोड़ा रिलैक्स कर रहा है। केविन चिकन सलामी बहुत जतन से प्लेट के ऊपर सजा रहा है। हम एक्सपेक्ट करेंगे कि इतना ही जतन से वो ग्रिल प्लेट के ऊपर भी रखेगा। और चिकन, लेकिन हम लोग 3 ही लोग हैं चिकन खाने वाले, मैं, कुमुद और केविन। खोल के दो। ये हो गया क्या? ब्रेड हो गया? किलक लगा दो। हाँ खाएंगे तो। धर्मेश भी खाएगा। धर्मेश का हो गया, वेज वाला हो गया। तो मैं चिकन डाल दूं? हाँ हाँ डाल। माय गॉड, क्या हुआ सर? क्या हुआ सर? अरे मैं मैरिनेशन में नमक डालना भूल गया। कोई बात नहीं सर, चीज में तो बहुत नमक है, कंपनसेट हो जाएगा। हाँ ये बात सही बोला है, वो चीज स्लाइस में बहुत नमक है, वो हो जाएगा उससे काम। राइट। Cheers! Cheers for the sandwich. बहुत बढ़िया कैंपिंग हुआ, नाइट कैंपिंग। जो हमारा टेंशन था कि कहीं बारिश ना हो जाए, बारिश हुआ नहीं। बाकी थोड़ा टाइम लगा जरूर ये आग जलाने में, लकड़ी जलाने में। और अभी तो एकदम बढ़िया हीट हो गया है ग्रिल प्लेट, फटाफट बन रहा है चिकन लेग पीस। ओवरऑल 8/10, 8/10 है ना कि 9/10? 9/10। वाओ, बढ़िया है। वाओ वाओ। चिकन इज डन। गुड जॉब केविन, थैंक यू। 10 में 10। क्या हो गया और नहीं बनाना है? और नहीं बना, वो हो जाएगा। सबका 2-2 पीस करके हो जाएगा और उसके बाद इसका चिकन बन गया है। अभी तक टेस्ट नहीं किया हम लोग। थोड़ा सा लेमन स्क्वीज करना है, फिर लेना है। कुछ लोगों को ऐसा पूरा लेमन पसंद नहीं है। एकदम ऑप्टिमम कुक हुआ है। सॉफ्ट हो गया, टेंडर है। हमारे बैकयार्ड कैंपिंग और कुकिंग एडवेंचर से सबसे बड़ी सीख यही है कि खुशी पाने के लिए दूर जाने की ज़रूरत नहीं होती। एक सिंपल सा टेंट, कुछ फायरवुड, बारबेक्यू की खुशबू और दोस्तों या परिवार का साथ, यही काफ़ी है एक यादगार शाम बनाने के लिए। और इसलिए सब मिलके हाथ उठा के पुकारने का मन करता है।